है भाई, चेक करो इसका। फिर टाइम इंजन डालने के लिए सबसे पहले खोलना पड़ता है इसका मैट जैसे खोल लिया हमने। खोलने के बाद ये निकाल लेंगे और उसके बाद ये प्लेट होती है, इस प्लेट को खोलने के बाद इसके पीछे होती है टाइम इंजन। लेकिन इसके अंदर, इस गाड़ी के अंदर ना बहुत दिक्कत होती है टाइम इंजन निकालने के लिए, क्योंकि उसके लिए आपको पहले मैग्नेट खोलना है, फिर प्लेट खोलनी है, फिर टाइम इंजन निकलेगी। इसलिए इसकी टाइम इंजन हमेशा देख के डलवाइए। और इसमें दो रोलर होते हैं। रोलर ध्यान से खोले, क्योंकि इसमें बीच का रोलर जो होता है वो कंटिन्यू ख़त्म तो हो जाता है लेकिन सही चलता है। लेकिन जिसके ओरिजिनल रोलर है वही सही चलते हैं। नहीं कोई मैकेनिक होते हैं नोकर डाल दे, नोकर मत डलवाइए। डलवाइए तो ओरिजिनल डलवाइए। आपको वीडियो कैसी लगी शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।